इज विनोद? विनोद कौन है? विनोद विनोद तल्ला है। कौन है विनोद? खाले तले घर में घुस के मालूम है हु इज द विनोद। तो क्या हाल है दोस्तों, तो आज मैं बात करने जा रहा हूँ। नमस्कार विनोदों, मेरा नाम है विनोद, आप देख रहे हैं विनोद। तो चलिए भाई अपना विनोद विनोद इतना ज्यादा फैल चुका है कि अब वो सिर्फ इंडिया तक नहीं रहा, अब वो फॉरेन यूट्यूबर्स की लाइव चैट तक पहुंच चुका है और वो रिएक्ट कर रहे हैं और कह रहे हैं भाई ये क्या बकचोदी है ये। What the hell is Binod? What is this? Why is everyone spamming it? Binod. What does Binod people keep saying? What does that mean? तो यार अब ना सबके दिमाग में एक ही सवाल है कि ये विनोद है कौन? कौन है विनोद? बस विनोद कौन है? कोई मुझे प्लीज बताएगा ये विनोद का क्या सीन है? ये विनोद विनोद क्या लगा के रखा है बे? ए विनोद नहीं हूँ। ये विनोद फोन देना। हाँ ये ले। मैं विनोद नहीं हूँ। भाई अब ना ये विनोद के नाम से इतने सारे फेक चैनल बन रहे हैं यूट्यूब पे तो, लेकिन इंस्टाग्राम भी कुछ पीछे नहीं है। इंस्टाग्राम पे एक फेक अकाउंट बना हुआ है जिसका नाम है विनोद की बंदी। स्टॉप इट, गेट सम हेल्प। यार आजकल ना सबके कमेंट सेक्शन में एक ही चीज स्पैम हो रही है, विनोद विनोद विनोद, सिर्फ विनोद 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 इसी तरीके से आ रहा है। तो यार पहले ना विनोद सिर्फ चैट में जाता था, फिर यूट्यूब अकाउंट बने, फिर इंस्टाग्राम के फेक अकाउंट बने और अब विनोद की चड्डियां बन रही है। तो यार मैं सोचा इस पे थोड़ी रिसर्च की जाए कि असली विनोद है कौन, पता तो चले। और फिर कुछ देर बाद मैंने ये सोचा कि यार किसी और ने भी तो रिसर्च की होगी। मैं यूट्यूब पे अपने मनपसंद प्लेटफॉर्म पर सर्च करने लगा ये विनोद पर किसने रिसर्च किया, तो देखो मुझे क्या मिला। नमस्ते। तो काफी रिसर्च करने के बाद इतना फैल गया कि मैं खुद हर जगह स्पैम करने लगा, पर फिर भी पता नहीं चला कि ये विनोद है क्या। इसी रिसर्च से 2 घंटा कुछ पता नहीं चला, हमें खुद की रिसर्च करनी होगी। तो यार चलते हैं रिसर्च करने। मैंने बस BIN ही लिखा था और नीचे विनोद और विनोद थारू आ चुका है। क्या कर रहे हो तुम सब? तो गाइस मुझे असली विनोद का पता चल चुका है और सिर्फ विनोद का नहीं, मुझे विनोद का आधार कार्ड मिल चुका है और असली विनोद है जॉनी सिंस। जी हाँ, आपने सही सुना, असली विनोद जॉनी सिंस है। मैं आपको दिखाता हूँ। तो यार चलो इस पे थोड़ी मीम्स देख ले। हो ही नहीं सकता कि इस पे मीम्स ना बने हो। विनोद नाम तो सुना ही होगा। नहीं। आज से कोविड-19 का नाम विनोद 19। Oh my God! भाई ये विनोद कौन है? विनोद हर कमेंट पे विनोद विनोद, सिर्फ विनोद। तो उसको ढूंढने के लिए आ चुका है एजेंट विनोद। निकल लौड़े, पहली फुर्सत में निकल। कोई जरूरत नहीं हिंदुस्तान को तेरी, पहली फुर्सत में भोसड़ी के निकल। रेड ब्लड सेल, रेड विनोद सेल। अबे साले। तो आप पता लगाओ कि ये विनोद कौन है और कैसा दिखता है। नहीं। बाबा जी का विनोद। कुछ भी। तो गाइज आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इस पे लाइक करना मत भूलना, और या चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लो। और अगर आपके पास कोई भी बकचोद सी फनी सी वीडियो है और आप चाहते हो मैं उस पे एक वीडियो बनाऊं तो आप मुझे भेज सकते हो। इंस्टाग्राम और फेसबुक का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और आपके पास कोई भी वीडियो है तो यार जरूर से भेज देना।